والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين أجمل الأجملين أكمل الأكملين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حمد صلاة کے بعد معزز حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جل مجدہ کی توفیق سے اور اس کے احسان خاص سے ہم اور آپ آج کے اس مبارک علمی مجلس میں جمع ہیں تاکہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ باتیں سنیں اور سنائیں. دعا ہے کہ مولا تعالی مجھے حق بولنے اور ہم تمام کو حق سننے سمجھنے اور پوری زندگی اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. حاضرین محترم، قیامت کی بڑی نشانیاں ہم نے گزشتہ 3 مجلسوں میں بیان کی ہیں، جس میں دجال کا بھی ذکر ہوا. حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ذکر ہوا کہ وہ مسلمانوں کی قیادت کریں گے، مسلمانوں کو لے کر کے چلیں گے، سارے مسلمان ان کے نیچے ہو کر ظلم کے خلاف لڑیں گے، پھر دجال کا خاتمہ ہوگا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اسے ماریں گے، پھر ایک وحشی قوم جن کا نام ہے یاجوج ماجوج وہ نکل کر کے آئیں گے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کی برکت سے ان کا بھی خاتمہ ہوگا، ان کی موت ہوگی، پھر جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوبارہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا کریں گے کہ مولا بدبو زیادہ ہو گئی ہے، ہماری حفاظت فرما، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسی بارش نازل فرمائے گا جس سے یاجوج ماجوج قوم کے تمام لوگوں کے جسم پانی میں بہہ کر کے نکل جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی زمین کو پاک کر دے گا. اور یاجوج و ماجوج جب آئیں گے تو اس وقت یاجوج و ماجوج سے اپنی جان بچانے کے لیے بہت سارے لوگ جنگلوں کے اندر، پہاڑوں کے اندر گھس کر کے اپنی جان بچانے کی کوشش کریں گے، اور بعض لوگ کامیاب بھی ہو جائیں گے جنگلوں میں، پہاڑوں میں، اور اسی طرح مختلف جگہوں پر جہاں یاجوج و ماجوج کی نظر نہ پڑے وہاں پر چھپ جانے والے لوگ بھی ہیں، اس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں. ادھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک میجورٹی مسلم امہ کی ہوگی جو دجال کو یہاں قتل کریں گے، پھر اللہ کے حکم سے کوہ طور پہ جائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کر کے یاجوج و ماجوج کو ختم کرے گا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اتر کر کے آئیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پوری دنیا پہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا دور دورہ کرا دیں گے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اسی دنیا میں آئیں گے، اس پر ہمارا ایمان ہے، ہونا بھی چاہیے. اور اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ آئیں گے، ان کی شادی ہوگی، ان کے لیے ان کے بچے بھی ہوں گے، اور پھر وہ حج بھی کریں گے. حج کرنے کے بعد پھر ان کی جب وفات ہوگی تو مدینہ طیبہ کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کے پاس انہیں بھی دفنایا جائے گا، سپرد خاک کیا جائے گا. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا سے چلے جائیں گے تو مورخین لکھتے ہیں، ائمہ اکرام کا یہ گمان ہے، غالب گمان ہے کہ 40 سال قیامت کو باقی رہے گی. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے چلے جائیں گے تو کتنے سال؟
40 साल बाकी है। लेकिन उस वक्त तो माहौल तो ये होगा कि पूरी दुनिया में मुसलमानों का राज होगा, उनकी हुकूमत होगी। गुज़श्ता मजलिस में जैसे मैंने आपको बताया कि बच्चे शेर के साथ खेलेंगे लेकिन शेर हमला नहीं करेगा, सांप के साथ खेलेंगे, और तकलीफ़ देने वाले जानवर तकलीफ़ ना देने वाले जानवर ये दोनों आपस में एक साथ मिल कर के वो घूमते रहेंगे, फिरते रहेंगे, चरते रहेंगे, एक दूसरे के ऊपर जुल्म नहीं करेंगे। तो ऐसा एक अच्छा माहौल होगा। फिर जब ये माहौल होगा तो अल्लाह तबारक व ताला क्या करेगा, एक ठंडी हवा जिसमें मुश्क की खुशबू होगी अल्लाह ताला भेजेगा। जब ये ठंडी हवा रात में आएगी तो मुसलमानों के जिस्म से लगकर उनके बगल के अंदर से होकर के वो हवा निकलेगी तो निकलते निकलते उनकी रूह को भी लेकर के निकल जाएगी, पूरी दुनिया के मुसलमान ख़त्म हो जाएंगे। अब याजूज और माजूज से डर कर जहाँ इधर उधर जो बचे थे लोग, उसमें गैर मुस्लिम भी होंगे मुस्लिम भी होंगे, लेकिन इस हवा से कोई बच नहीं सकते। जब ये हवा चलेगी तो सारे मुसलमान इसमें अल्लाह के हुक्म से इस दुनिया से चल बसेंगे। सारे मुसलमानों के पास से ये हवा जाएगी, चाहे वो किसी भी जगह पर छुपा हुआ हो, पूरी दुनिया के मुसलमानों के ऊपर से यह हवा चलेगी, उनके बगलों के अंदर से होकर के आएगी तो उनकी रूह को भी निकाल करके चली जाएगी। उसके बाद पूरी दुनिया में सिर्फ कितने कौन कौन रह जाएंगे, काफिर, काफिर ही काफिर रह जाएंगे। अब काफिर एक ऐसा लफ्ज़ है जो अल्लाह को नहीं मानता, वो काफिर। अब उसे आप किसी भी मज़हब से जोड़ लें, काफिर काफिर ही है। काफिर का मतलब जो अल्लाह को नहीं मानता, किसी को भी नहीं मानता, मैं इसको भी खुदा नहीं मानता, उसको भी खुदा नहीं मानता, उसको भी हम काफिर ही बोलते हैं। तो कुछ जो काफिर बच जाएंगे, जो ऐसे लोग होंगे जिन्हें अल्लाह का पता नहीं, ऐसे लोग रहेंगे जिन्हें रसूल का पता नहीं, ऐसे लोग रहेंगे जो खुदा को अल्लाह को छोड़कर किसी दूसरे की इबादत कर रहे होंगे, ऐसे जालिमों के ऊपर क़यामत कायम होगी। क़यामत के हवाले से इमाम क़ुरतुबी रहमतुल्लाह ताला ने बहुत सारी बातें लिखी हैं, किताब का नाम है अत-तज़किरा, जिसके अंदर बहुत सारी बातें उन्होंने बयान की हैं। लेकिन आज मैं एक हदीस में आपको क़यामत के हवाले से बयान करूँगा, और वो हदीस इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह ताला ने अपनी किताब शुअबुल ईमान के अंदर नकल फरमाई है। वो हदीस क्या है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से यह हदीस मरवी है। वो बयान कर रहे हैं कि क़यामत जब आएगी तो हाल क्या होगा, अब तो सारे काफिर ही रह जाएंगे, तो उस वक़्त क्या होगा। अल्लाह तबारक व ताला हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सूर फूंकने को कहेगा। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरिश्तों में बड़े दर्जे के हैं। फरिश्तों के बारे में जब हमने कलाम किया तो ये बताया कि फरिश्तों में चार फरिश्ते सबसे अफजल हैं, हज़रत जिब्राइल, हज़रत मिकाइल, हज़रत इसराफ़ील और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम जो होंगे उनका काम ये है कि वो अब भी सूर को अपने हाथ में लेकर के अल्लाह के हुक्म के मुंतज़िर इंतज़ार करके बैठे हैं। अल्लाह बोलेगा कि फूंक दो तो फूंक देंगे, उन्हें इससे गरज नहीं कि दुनिया में मुसलमान है काफिर है, इसकी कोई गरज नहीं, बस अल्लाह के हुक्म के मुंतजर होकर के अल्लाह की तरफ नज़र जमाए बैठे हैं। अगर अल्लाह फरमा देगा इसराफ़ील शुरू हो जाइए, तो फिर हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम सूर फूंकना शुरू कर देंगे। अब हदीस में क्या आई है ये बात सुने, फ़ैज़ा बलगल वक्त अल्लज़ी युरीदुल्लाह अमर इसराफ़ील, जब वो वक्त आ जाएगा जिसका अल्लाह तबारक व ताला क़यामत के लिए इरादा करेगा, तो अल्लाह ताला हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा कि ऐ इसराफ़ील अब सूर फूंको। तो हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम पहली मरतबा सूर फूंकेंगे। जब पहली मरतबा सूर फूंकेंगे तो उनकी आवाज़ सबसे पहले आसमानों में घूमेगी, अल्लाह अकबर, फ़यसअक़ु सुक्कानुस्समावात बिहज़ाफ़ीरिहा। हदीस के अल्फाज हैं, आसमान में वो आवाज़ घूमेगी, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम के सूर की आवाज़ घूमेगी,
जिससे आसमान के सारे फरिश्ते हलाक हो जाएंगे, फना हो जाएंगे, सारे फरिश्ते खत्म हो जाएंगे। अब फिर ये आवाज दरियाओं में आएगी, दरिया के जितने जानदार होंगे सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। फिर ये आवाज जंगलों में आएगी, जंगलों में जब आएगी तो जंगल के सारे जानवर खत्म हो जाएंगे। फिर जमीन के ऊपर जब ये आवाज आएगी तो उस वक्त जो लोग यहां पर दुनिया में इंसान और जिन्नात होंगे, और इंसानों के बारे में खुसूसन ये कहा गया है कि कोई बंदा अपने घर को लीस रहा होगा, कोई घर की तामीर कर रहा होगा, कोई बंदा खा रहा होगा, कोई बंदा खेल रहा होगा, कोई बंदा खेती बाड़ी कर रहा होगा, धीमी सी आवाज शुरू होगी। अब यह बंदा गौर करेगा कि यह आवाज कहां से आ रही है, गौर करेगा तो थोड़ी ही देर में वो आवाज एकदम से ऐसे ज्यादा हो जाएगी कि सुन करके परेशान हो जाएंगे। देखने वाले कहेंगे कि यह बंदा नशे में इधर उधर हो रहा है, हालांकि यह नशा नहीं है, यह अल्लाह का अजाब है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह हज के अंदर, जब अल्लाह तबारक व ताला का ये हुक्म आएगा, जब अल्लाह का ये फैसला आएगा, तो उस वक्त सूर की आवाज़ क़ियामत के बारे में अल्लाह ताला बयान कर रहा है। लोग समझेंगे कि सुकारा ये तो नशे में धुत हैं, जिस तरह शराबी नशे की हालत में इधर उधर होता है, लोग देखकर समझेंगे ये तो शराबी नजर आते हैं, ये तो धुत हैं नशे में। लेकिन ये नशा ने वमा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाब अल्लाह शदीद, अल्लाह फरमाता है ये नशे में नहीं है लेकिन अल्लाह के अजाब में है, और अल्लाह का अजाब बहुत सख्त है। ऐसे लोगों के ऊपर क़ियामत आएगी। अब ये क़ियामत आएगी तो ज़मीन फटने शुरू हो जाएगी, आसमान टूटना शुरू हो जाएगा, और जो पहाड़ हम देख रहे हैं मजबूत, बड़े बड़े पहाड़ जो हम देख रहे हैं, ये पहाड़ बिल्कुल रुई के तरह निकल करके हवा में चलने शुरू हो जाएंगे। और अल्लाह तबारक व ताला का ये फैसला हो जाएगा तो फिर सारे लोग मर जाएंगे, ना कोई फरिश्ता बचेगा, ना कोई जिन बचेगा, ना कोई इंसान बचेगा, ना कोई जानवर बचेगा, ना कोई चरिंद, ना कोई परिंद, हर शय ख़त्म हो जाएगी, हर चीज़ फना हो जाएगी। जब ये सारे ख़त्म हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व ताला होगा और हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम होंगे। फिर अल्लाह ताला हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम से पूछेगा, या इसराफ़ील मन बकिया, मैं इसराफील बताओ तो सही, तुम्हारे सूर के आवाज़ ने सबको तो बर्बाद कर दिया, हलाक कर दिया, अब बचे कौन हैं? हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, बकी इसराफील अब्दुकल रईफ़, मौला अगर बचा है तो तेरा ये कमज़ोर बंदा इसराफील बचा है, इसके अलावा पूरी दुनिया में कोई नहीं है, बस सारी कायनात ख़त्म हो चुकी है। अब अल्लाह ताला फरमाएगा, मुत या इसराफील, ए इसराफील तुम भी मेरा हुक्म पाकर ख़त्म हो जाओ। फयमूत, तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम भी ख़त्म हो जाएंगे, अब ख़त्म हो जाएंगे। ثم يقول الجبار تعالى, कुरान करीम की एक आयत भी है, अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, जब पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी तो आसमान और ज़मीन को लपेटेगा अल्लाह ताला, जैसे हम कागज़ों को लपेटते हैं, कागज़ों को लपेटते हैं ना, शीट्स, पेपर शीट्स, इस तरह अल्लाह तबारक व ताला ज़मीन और आसमान को लपेटेगा, फिर खोल देगा। फिर खोलकर अल्लाह तबारक व ताला पूछेगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज के दिन का बादशाह कौन है बताओ तो सही, अल्लाह पूछेगा। दुनिया में घमंड करने वाले, दुनिया में तकब्बुर करने वाले, ज़मीन का छोटा सा हिस्सा, एक मुल्क, कुछ बस्तियां किसी के हाथ के नीचे आ जाएं, किसी के बादशाहत में आ जाएं, हुकूमत में आ जाएं, बड़े अकड़ से चलते हैं आज तो हुकूमत, तो हुकूमत कोई बंदा के घर बना ले तो बड़े तकब्बुर से चलता है, घमंड से चलता है, अपने रिश्तेदार में जो गरीब हों उन्हें हकारत की नज़र से देखता है, आपस में एक दूसरे को हकीर समझना शुरू कर देते हैं कि मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं, बड़ा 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 बोलता रहा, मर के चला गया, फना भी हो गया। अब अल्लाह ताला पूछेगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, बड़े होने का बड़ा दावा तो करते थे, अब बताओ आज के दिन का बादशाह कौन है? जवाब देने के लिए भी वहां पर कोई नहीं होगा, सारे बादशाह मरे पड़े हैं, सारे हुक्मरान मरे पड़े हैं, सारे लोग मरे पड़े हैं, वहां पर कोई जवाब देने वाला भी नहीं होगा। हुजूर अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, अरबईन, इसकी मुद्दत यह है कि 40 होगी, यानी सारे के सारे हलाक होंगे, सिर्फ अल्लाह पूछेगा कौन आज के दिन का बादशाह है, जो अल्लाह जो सवाल पूछेगा, इसके सवाल के बाद दोबारा सूर फूंकने तक 40 मुद्दत होगी। अब ये 40 के बारे में उलमा फरमाते हैं, खुद रावी हदीस फरमाते हैं, हुजूर ने फरमाया तो था 40, लेकिन पता नहीं इस 40 से मुराद 40 साल हैं या 40 महीने हैं
40 हफ्ते हैं या 40 दिन हैं या 40 घंटे हैं, ये हमें पता नहीं। हुजूर ने फरमा दिया 40 मुद्दत तक अल्लाह पूछता रहेगा, किसी के तरफ से जवाब नहीं आएगा, तो फिर अल्लाह खुद फरमाएगा लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज के दिन की बादशाहत उसी अल्लाह के लिए है जो अकेला है, जो अकेला है। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा वाहिद कहार की सल्तनत है, अल्लाह की सल्तनत है। अब इसी आलम में 40 मुद्दत गुजर जाएंगे, जब रावी हदीस ने नहीं बताया तो हम क्या बताएंगे कि वो 40 साल है या महीने है या दिन है, हमें क्या पता। बस रसूलुल्लाह ने फरमा दिया 40, तो हमने कहा आमन्ना, हुजूर हम ईमान लाए। तो 40 मुद्दत जैसे ही ख़त्म होगी तो अल्लाह तबारक व ताला हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम को दोबारा उठाएगा और फरमाएगा कि ए इसराफ़ील अब दोबारा सूर फूंकना शुरू कीजिए। अब हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम दोबारा सूर फूंकेंगे। अब जब दोबारा सूर फूंकेंगे तो क्या होगा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब दोबारा सूर फूंकेंगे तो सूर के अंदर तमाम इंसानों और जिन्नों की रूहें आ जाएंगी। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने फरमाया कि तुम भी ख़त्म हो जाइए मेरे हुक्म से, वो ख़त्म हो जाएंगे, सूर भी ख़त्म हो जाएगा। कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़िल जलाली वल इकराम, जो भी चीज़ होगी सब ख़त्म हो जाएगी, सूर भी ख़त्म, इसराफ़ील अलैहिस्सलाम भी ख़त्म, सारे के सारे ख़त्म, सिर्फ अल्लाह बाकी, अल्लाह के अलावा हर शय फ़ानी। ये एक वो हकीकत है जिसे हम लोग सिर्फ क़ियामत के लिए समझते हैं, लेकिन औलिया इकराम ऐसे होते हैं जो हमेशा हम अपने दिल में यही तसव्वुर लेकर के घूम रहे होते हैं कि हम कुछ नहीं हैं, हम फ़ानी हैं, बाकी है तो सिर्फ अल्लाह है। यह औलिया इकराम की शान होती है, औलिया इकराम का मिजाज, औलिया इकराम के दिल में उनकी हालत ही ये होती है, वो हमेशा यही समझते हैं कि हम कुछ भी नहीं हैं। वो बादशाह भी हो जाए वक्त के, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम नबियों में से हैं, पूरी दुनिया की हुकूमत मिली है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को, लेकिन कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि मौला ये सारी हुकूमत मेरी मेरी नहीं कहा, सारी दुनिया पे हुकूमत करके भी कहा हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, ये मेरे रब के फ़ज़ल से है, अल्लाह ने चाहा तो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हर चीज़ के ऊपर यही कहा है, हर चीज़ के ऊपर यही कहा है, ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह की रहमत है, बस है तो अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई है नहीं। बहरहाल दोबारा जब सूर फूंका जाएगा तो इंसानों जिन्नों की रूहें सूर के अंदर आ जाएंगी। फिर जब हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम दोबारा सूर फूंकेंगे तो सूर के अंदर से लोगों की जिन्नों की रूहें निकलेंगी, निकल कर के आसमान में गर्दिश करेगी, दोबारा अल्लाह ताला सारी चीज़ें बना देगा, गर्दिश करेगी, और वो रूहें इस तरह गर्दिश करेगी, उसमें ऐसी आवाज़ आएगी जैसे शहद की मक्खियाँ उड़ते हुए आवाज़ निकालती हैं, ऐसी आवाज़ आएगी। इसके बाद फिर हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम सूर फूंक देंगे, फिर ये कहेंगे कि ऐ बिखरे हुए बाल वालों, ऐ फटे हुए जिस्म वालों, ऐ गले सड़े हड्डियों वालों, उठो अल्लाह के सामने अब हिसाब देने के लिए। तो सारी रूहें अपने अपने जिस्म के अंदर आ जाएंगी, फिर अल्लाह के अर्श के नीचे से एक पानी बरसेगा, जैसे जैसे पानी पड़ेगा तो इंसान उठना शुरू हो जाएंगे। पता नहीं एक एक कब्र से कितने हज़ारों लोग उठाए जाएंगे, लेकिन एक बात यह है कि सबसे पहले उठने वाले मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया वअना अव्वलु मन तनशक्कु अन्हुल अर्द, मैं ही हूँ सबसे पहला इंसान वो जिसके लिए कब्र, जिसके लिए ज़मीन खोल दी जाएगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले उठेंगे। और एक प्यारी हदीस सुनिए, और यह हदीस इमाम तिरमिज़ी रहिमहुल्लाह ने अपने सुनन में नकल फरमाई है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा इस हदीस के रावी हैं। अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरज ज़ात यौमिन, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन निकले, फ़दखल अल मस्जिद, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर दाखिल हुए। ये बोलने वाले हज़रत उमर के बेटे अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा हैं। वो फरमाते हुजूर निकले मस्जिद में दाखिल हुए, वो अबू बकर व उमर, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर भी थे, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा भी थे। अहदुहुमा अन यमीनिही वल आखरु अन शिमाली,
ये एक हुजूर के दाएं जानिब थे और एक हुजूर के बाएं जानिब थे, एक राइट साइड थे और एक लेफ्ट साइड थे। वहुवा आखिदुम बिअयदिहिमा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअयदिहिमा, उन दोनों के हाथों को पकड़े हुए थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हाकदा नबअथु यौमल क़ियामा, इसी तरह क़ियामत में हम उठाए जाएंगे। मतलब यह है कि सबसे पहले हुजूर उठेंगे, उनके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक उठेंगे, फिर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा उठेंगे। तो हुजूर के दाएं जानिब हजरत सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हुमा होंगे और बाएं जानिब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा होंगे। और फिर हुजूर फरमाते हैं, जन्नतुल बकी कब्रिस्तान, जो मदीना शरीफ के अंदर है, मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान के लोग उसके बाद उठाए जाएंगे। फिर मक्के के कब्रिस्तान जन्नतुल मुअल्ला के अंदर जितने लोग मदफून होंगे वो उठाए जाएंगे। फिर उसके बाद पूरी ज़मीन से लोग उठाए जाएंगे। अब ये सारे उठ कर के आएंगे तो फिर उनकी हालत कैसी होगी? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जगह पे इरशाद फरमाया, जब ये लोग निकलेंगे तो ना इनके जिस्म पे कपड़ा होगा, ना इनके सर पे टोपी होगी, ना इनके पैर पे जूते होंगे, हत्ता कि जब आएंगे तो ना खतना शुदा आएंगे। जिस तरह पैदा होते हुए खतना नहीं हुआ होता, इसी तरह उठेंगे तो दोबारा खतना किए बगैर ही उठेंगे। किसी के जिस्म पे कपड़ा नहीं होगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, उस दिन मर्द भी होंगे औरतें भी होंगी, बगैर कपड़े के उठेंगे तो एक दूसरे से हया नहीं आएंगी, एक दूसरे से शर्म नहीं करेंगे? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आयशा पूछते हो हया और शर्म के बारे में, वो दिन ऐसा भयानक होगा कि हर बंदा अपने जान बचाने की फिक्र में लगा रहेगा, किसी को एक दूसरे के शर्मगाह की तरफ, जिस्म की तरफ देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। उसके जहन में हमेशा ये फिक्र रहेगी, क्योंकि अब उठा है ना, सामने जन्नत भी है जहन्नम भी है, और अल्लाह तबारक व तआला अब हिसाब लेने के लिए है, हमारे नामा आमाल अब खोले जाएंगे, हमें मालूम है कि हमने कितने अच्छे काम किए हैं, हमें मालूम है कि हमने कितने बुरे काम किए हैं। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, इकरा किताबक कफा बिनफ्सिक अल्यौम अलैका हसीबा, तेरी किताब तू ही पढ़ करके सुना, यानी तेरे नामा आमाल में क्या है, नामा आमाल ये ले हाथ में, अब तू ही पढ़ करके सुना तूने कौन से दिन क्या क्या किए हैं। ला नुगादिर सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने फरमाया, ला युगादिर सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, ये किताब के अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें होंगी जो इंसान दुनिया में सबसे छोटी चीज़ समझता था, और वो भी होंगी जो बड़ी समझता था। कभी कहीं किसी वक्त पे हमने मुस्कुराया है तो वो मुस्कुराना भी वो किताब में लिखा हुआ होगा। कभी कहीं हमने हंसा है आवाज़ के साथ, वो भी वो अंदर लिखा हुआ होगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की तफसीर है, अल्लाह ताला पूछेगा कि ऐ बंदे, फ़लां दिन फ़लां जगह पे तूने मुस्कुराया है, फ़लां दिन फ़लां जगह पे तूने हंसा है, अगर वो हंसना मुस्कुराना अच्छाई के लिए था तो मुबारकबादी है, अगर वो हंसना मुस्कुराना किसी को जलील करने के लिए था तो उसका भी जवाब देना पड़ेगा। तो अल्लाह तबारक व ताला उस दिन सारे लोगों को खड़ा करेगा, सारे लोगों को खड़ा करेगा, फिर जन्नत लाई जाएगी, दोजख को भी लाया जाएगा, सारी चीज़ें नज़रों के सामने होगी। अब बंदा हैरान परेशान, हर एक अपने अपने अमल के एतबार से परेशान होगा। जिसके गुनाह ज़्यादा होंगे, गुनाहों के एतबार से किसी का पसीना टखनों तक होगा, किसी का घुटनों तक गुड़गे तक होगा, किसी का पसीना उसके पीठ तक होगा, किसी का सीने तक होगा, किसी का सर तक होगा। कोई ऐसे गुनहगार भी होंगे जिनके पसीने की वजह से वो खुद उसमें डूब रहे होंगे। ज़मीन तांबे की बना दी जाएगी और सर के कुछ ही फासले के ऊपर सूरज खड़ा कर दिया जाएगा, सूरज बिल्कुल सामने होगा। अब सामने हिसाब लेने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, इक़रा किताबक, पढ़ पढ़, तू ही तेरा नामा आमाल पढ़ करके सुना क्या क्या तूने किया है। कफा बिनफ्सिक अल्यौम अलैका हसीबा, आज तेरा हिसाब लेने के लिए कोई और फरिश्ते की ज़रूरत नहीं, किसी दूसरे इंसान की ज़रूरत नहीं, तू खुद पढ़ करके सुना देगा कि तूने क्या क्या काम किया है। बंदा झूठ बोलने की कोशिश करेगा, अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह फरमाता है, झूठ बोलने की कोशिश भी करेगा तो हम उसकी ज़बान को मोहर लगा देंगे, सील लगा देंगे, फिर उसके हाथ खुद बताना शुरू करेंगे कि क्या क्या गुनाह किए। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। पैर बताएंगे कि पैर हमारे खिलाफ गवाही देंगे। फिर जब ये हालत देखेंगे तो गुनहगार बोल पड़ेंगे, वकालु लिजलूदिहिम लिमा शहीदतुम अलैना,
अरे तुम्हारा क्या हो गया है, तुम हमारे खिलाफ अल्लाह के बारे अल्लाह के सामने क्यों इस तरह गवाही देते हो, तुम आज कैसे बात करना शुरू कर दिए हैं, दुनिया में जो सिर्फ जबान बात करती थी आज तुम्हें क्या हुआ, आज हमारे खिलाफ गवाही दे रहे हैं, बात भी कर रहे हैं। कालू, तो जिस्म के हिस्से बोलेंगे अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतक कुल्ल शै, हमें गोयाई, हमें बोलने की ताकत उसी अल्लाह ने दी है जिसने हर चीज़ को बोलने की ताकत दी है। तो हमारे खिलाफ भी हमारे हाथ हमारे पैर, अल्लाह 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 हमारी हिफाजत फरमाए, ये हाथ ये पैर ये सारे जिस्म के हिस्से हमारे खिलाफ गवाही देंगे, हिसाब तैयार करना है हमें। हासिबू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू, हुज़ूर फरमाते हैं तुम खुद तुम्हारा हिसाब कर लो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए। बिल्कुल मौत करीब है, बिल्कुल मौत करीब है, हमें पता नहीं कब आएगी। हमें नमाज की पाबंदी करनी होगी और नेक आमाल की कसरत करनी होगी, गुनाहों से तौबा करना होगा, सबसे पहले गुनाहों से तौबा करना होगा, गुनाहों से बाज आना होगा। जब सारे लोग जमा हो जाएंगे तो उस वक्त अल्लाह ताला एक बंदे से यूं हिसाब लेगा। अल्लाह के हिसाब लेने के मुख्तलिफ अंदाज़ हैं, एक हदीस में आपके सामने बयान करूंगा, आज की मजलिस के लिए इतना काफ़ी होगा। अल्लाह ताला एक बंदे से हिसाब यूं करेगा कि बंदे को बुलाएगा और खड़ा करके पूछेगा, ऐ मेरे बंदे तूने फलां दिन फलां मौके पर यह गुनाह किया है ना। बंदा बोलेगा मौला मैंने किया है। फिर पूछेगा तूने फलां दिन फलां मौके पे ये गुनाह किया है ना, बोलेगा हाँ मैंने किया है। फिर पूछेगा फलां जगह पे तूने ये गुनाह किया है ना, बंदा बोलेगा हाँ मैंने किया है। फिर बोलेगा फलां दिन तुझसे ये गुनाह हुआ है ना, बंदा बोलेगा हाँ मुझसे गुनाह हुआ है। अब अल्लाह ताला पूछता जाएगा पूछता जाएगा पूछता जाएगा, अब ये बंदा जवाब देता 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 आखिर वो फैसला कर लेगा कि अब तो मेरी हलाकत ज़रूरी है, अब मुझे जहन्नम में ज़रूर जाना है। अल्लाह सारे अमार मेरे आमाल गिना रहा है। अब अल्लाह ताला पूछेगा तूने इतने सारे जो गुनाह किए हैं इसके बारे में कोई रीज़न बताना चाहता है, क्या रीज़न बताएगा क्या रीज़न बताएगा, बोला कोई रीज़न नहीं है बस मैंने गुनाह किए हैं। बंदा खुद फैसला कर लेगा कि अब मुझे जहन्नम में जाना है। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा हमने तेरे गुनाहों को दुनिया में छुपाया है, आज हम तुझे माफ़ करते हैं। हमने गुनाहों को दुनिया में छुपाया है, आज हम उसे माफ़ कर देते हैं। और ये किसके लिए होगा, जो दुनिया में दूसरों के ऐब छुपाने वाला होगा, दूसरों की बुराई को छुपाने वाला होगा, उसके लिए इतना बड़ा मकाम। अल्लाह ताला फरमाएगा तू गुनाह करता था मैंने माँ बाप से छुपा करके रखा, तेरे भाई बहनों से छुपा करके रखा, बीवी बच्चों से छुपा करके रखा, तेरे और मेरे दरमियान था। जब दुनिया में हमने छुपाया है तो आखिरत में हम उसे माफ़ भी करें, जन्नत में चले जाए। तो ऐसा ख़तरनाक माहौल भी होगा और इसमें अल्लाह की रहमत के ऐसी झलकियाँ भी नज़र आएंगी। फिर वहाँ जब सारे नफसी नफसी के आलम में होंगे तो उस वक़्त क्या होगा, कौन शफात करेंगे, इस पर इंशाअल्लाह हम आइंदा मजलिस में हम बयान करेंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें क़ियामत के हौलनाकियों से बचाए। उस दिन जिस दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा, हमें वैसे अर्श के साए नसीब फरमाए। बिहुर्मति सैयदिल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।